क्या आप जानते हैं कि आप इलायची से भी खर्राटे रोक सकते हैं? जी हाँ, इलायची सर्दी खांसी की दवा के रूप में तो काम करती ही है, साथ ही यह श्वसन तंत्र खोलने का काम भी करती है। इससे सांस लेने की प्रक्रिया आसान होती है। रात को सोने से पहले इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पिए। इससे खर्राटे आने की समस्या से राहत मिलती है। सोने से कम 30 मिनट पहले इस उपाय को करें। इसके अलावा आप खर्राटे आना बंद करने के लिए स्टीम थेरेपी का प्रयोग करें। नाक बंद होने से खर्राटों की समस्या होने लगती है। इसका सबसे अच्छा समाधान है कि स्टीम थेरेपी। इससे बंद नाक खुल जाती है और खर्राटों से राहत मिलती है।